हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू चैनल धीराज गेमिंग मतलब गेमर। तो आज हम खेलने वाले हैं स्टॉक का रेसिंग। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। अरे एक मिनट, कल ना मैंने एक गाड़ी खरीदी है, आप लोगों को दिखाना था। ये वाली थी वो। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो अपना मैं रूकी कप खेलने वाला हूँ गेम। तो इसमें ये वाला। तो तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। ये You can see your seats. I'll just call the group. Please. एक मिनट बहुत तेज बात। चलो भाग यार, मुझे ना गाड़ी को थोड़ा सा रिपेयर करना है, पूरा डैमेज हो चुका है। अरे भाग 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 भाग, क्यों मैं पीट में गया था यार, क्या हो जाता। चल भाग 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 भाग। अरे भाग यार, चल जा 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 जा। पोजीशन ये फर्स्ट वाली गाड़ी है क्या? हाँ यार, ये तो फर्स्ट वाली है। तू हटना, हट नहीं जाता, हट। ये गाड़ी में ज़्यादा पीछे नहीं है। हटो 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 हटो। जीत गया। Great job. ओके, क्या मैं कहाँ से बात करूं? थोड़ी गाड़ी को वाइट वाली अच्छी लगी थी मुझे। नहीं नहीं, वो अच्छी लगी मुझे वाला कलर। हाँ, ये अच्छा लगा।